क्या आपके घर में रिश्तेदारी में किसी व्यक्ति को कोई लाइलाज बीमारी है, जैसे कैंसर, एचआईवी, हार्ट, शुगर, सोराइसिस, माइग्रेन, गठिया, बच्चे न होना, गुप्त रोग आदि? तो तुरंत कॉल करें। अब इन बीमारियों का इलाज संजीवनी बूटी व जापान की मैजिकल थेरेपी से संभव है। घबराइए मत, इस ट्रीटमेंट को आप किसी भी दूसरे इलाज के साथ करवा सकते हैं। यह बिल्कुल सेफ व सिक्योर है। वीडियो हमने आपको दिखाया। इस पेशेंट से मैं 3 महीने पहले मिला था और इन्होंने मुझे बताया था कि नज़ले की बहुत शिकायत है, बलगम आता है, पैरों हाथों में इनको आर्थराइटिस की भी प्रॉब्लम हो चुकी है। तब हमने फर्स्ट डे जब इनको स्टेम सेल हमारा शुरू किया था, विट्रा स्टेम सेल हमने शुरू किया था संजीवनी, तो उस दिन का पहला वीडियो हमने अपनी टीम में प्रकाशित किया था, आप सबको भेजा था, आप सबको दिखाया भी था। और मैंने बीच के रिजल्ट का वीडियो नहीं बनाया क्योंकि मुझे ये बिल्कुल 100% मुझे विश्वास था अपने संजीवनी स्टेम सेल विट्रा पे कि बिल्कुल ये जितने 3 महीने खाएंगी तो ये बिल्कुल ठीक होंगी, इसमें कोई डाउट ही नहीं था मुझे। और 3 महीने जैसे स्टेम सेल विट्रा इन्होंने खाया, संजीवनी को इन्होंने खाया है, बिल्कुल ये आज ठीक है और दोनों पति पत्नी हैं बिल्कुल। इन दोनों से मैंने इंटरव्यू के तौर पर आपको ये बताया भी है। एक बार आप अपना नंबर भी बताइए, आपका टेलीफोन नंबर बताओ भाई साहब। मेरा हाँ 94 660 इनका नंबर है सर। 0 बिल्कुल, एक मिनट, बिल्कुल ये नंबर पूरी टीम सुन भी रही होगी, आप बात नहीं कर सकते। 94 660 0 0 5704 05704 94 660 60 0 0 5704 5704 ये नंबर है। दिलबाग सिंह का। दिलबाग सिंह के नाम से इनका पति हैं। आपका एक बार दोबारा नाम बताइए। मायापति। उम्र इनकी 48 साल। इनको जोड़ों के दर्द की आर्थराइटिस की प्रॉब्लम भी थी और इनको भारी नजला था 2-4 बूंदे लगने के बाद भी, और इनको दर्द भी सर में बहुत ज़्यादा रहता था। 2-4 बूंदे लगने के बाद ही इनको इतना जुकाम होता, इतना बलगम बनता था। आज ये बिल्कुल ठीक है। आज का ये रिजल्ट मैं डॉक्टर सुदेश रतेरिया जी और डॉक्टर शमशेर जमालपुर जी को, विशंबर जी और ख़ासकर डॉक्टर अनिल भुक्कल जी को पेश कर रहा हूं। और मैं अपनी संजीवनी स्टेम सेल विट्रा के लिए ऑनरेबल मैं हमारे कंपनी के जो हमारे CMD सर हैं, मैं उनका भी धन्यवाद करता हूं कि इन्होंने इतना अच्छा प्रोडक्ट इस हमारे देश के अंदर लॉन्च किया, जो गरीब लोगों को जिनकी मरी हुई इच्छा है उनको जागृत करता है और जिनको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट आ रहे हैं। धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद। आपका नाम क्या है जी? मायापति। आपकी उम्र कितनी है? 48-49 साल। और आपको जो तकलीफ़ थी, जो बीमारी थी, ये कितने साल से तकलीफ़ थी आपको? 17-18 साल से ये प्रॉब्लम थी। यानी आपको नज़ला था और शरीर में नसों का दर्द था, आपने यही मुझे बताया था। तो आपने ये दवाई कितने दिन तक खाई? ये खाई मैं 3 महीने से। कौन सी दवाई थी आपकी? ये दवाई थी। ये दवाई आप कैसे लेते थे? सुबह खाली पेट उठ के कहाँ, जीभ के नीचे रखते थे क्या? नीचे रखते। हाँ, जीभ के नीचे रखते। बोलना नहीं। अच्छा। दवाई नहीं जाती, फिर उसके आधा पौना घंटा बाद पानी पिया। आधा पौन घंटा बाद पानी पीते थे। हाँ। और 1 घंटा बाद खाना वाना तो भूख लगी जब खाई है, उसके पहले नहीं खाया। अच्छा, भूख लगती थी तभी खाते थे। तो आपने इसको 3 महीने पूरा खाया। 3 महीना खाया तो आपको उसमें क्या क्या आराम महसूस हुए? उसमें मेरे पे ये दर्द था यहाँ पे। अच्छा। हाँ, ये यहाँ भी था, दोनों हाथों में। अच्छा, दर्द आप दर्द नहीं है आपको? दर्द नहीं है। अच्छा। ये गोडे भी दुखते थे नीचे के बिल्कुल। अच्छा। उसमें आराम। अब वो भी ठीक हैं? वो भी ठीक है। जो सर दर्द था वो भी ठीक है। सर में दर्द होता था वो भी ठीक अब आपका? वो बिल्कुल खांसी की जगह बलगम आया करता, उसमें भी आराम। खांसी और बलगम आया करता वो भी ठीक है। हाँ। आप एक बात और बताते थे कि जैसे आपको पानी या जैसे बारिश के छिट्टे वगैरह लगते थे तो आपको तुरंत जुकाम हो जाता था, तो अब भी ऐसा कुछ होता है? अब आराम है। तो क्या ये पति पत्नी दोनों साथ में बैठे हैं? क्या भाई साहब ये सच्चाई है कि इन्हें जो दवाइयाँ खाई उससे बिल्कुल आराम है?
आराम है। बिल्कुल आराम है। आप मानते हो इस दवाई से बिल्कुल रिजल्ट आया, बिल्कुल ठीक है? बिल्कुल मानता हूँ। बिल्कुल, चलिए ठीक है। खांसी थी जो अब खांसी नहीं है इसके। अब वो खांसी भी नहीं है? खांसी नहीं है। अच्छा, वैसे परहेज क्या क्या किए जी आपने? परहेज ठंडा पानी का, ठंडा पानी नहीं पिया, और वो था मतलब जो कोल्ड ड्रिंक की, चाय की, कोल्ड ड्रिंक, चाय, फ्रिज का पानी, ये चीज़ें आपने नहीं ली? नहीं ली। अच्छा अच्छा, तो अब आप पूर्ण रूप से बिल्कुल ये मानते हो बिल्कुल ठीक हो? हाँ बिल्कुल ठीक। चलो ठीक है, धन्यवाद। मैं इसे यही पूछना चाहता था। ये बात मेरी तरफ रखिए 2-4 मिनट। नीचे पकड़ो। हाँ, मेरा चेहरा दिखा है। हाँ फ्रेंड, नमस्कार। मैं डॉक्टर नरेश नारनोन। आज मैं अपने ही गांव में हूँ और अभी जो वीडियो हमने आपको दिखाया, इस पेशेंट से मैं 3 महीने पहले मिला था और इन्होंने मुझे बताया था कि नज़ले की बहुत शिकायत है, बलगम आता है, पैरों हाथों में इनको आर्थराइटिस की भी प्रॉब्लम हो चुकी है। तब हमने फर्स्ट डे जब इनको स्टेम सेल हमारा शुरू किया था, विट्रा स्टेम सेल हमने शुरू किया था संजीवनी, तो उस दिन का पहला वीडियो हमने अपनी टीम में प्रकाशित किया था, आप सबको भेजा था, आप सबको दिखाया भी था। और मैंने बीच के रिजल्ट का वीडियो नहीं बनाया क्योंकि मुझे ये बिल्कुल 100% मुझे विश्वास था अपने संजीवनी स्टेम सेल विट्रा पे कि बिल्कुल ये जितने 3 महीने खाएंगे तो ये बिल्कुल ठीक होंगी, इसमें कोई डाउट ही नहीं था मुझे। और 3 महीने जैसे स्टेम सेल विट्रा इन्होंने खाया, संजीवनी को इन्होंने खाया है, बिल्कुल ये आज ठीक है और दोनों पति पत्नी हैं बिल्कुल। इन दोनों से मैंने इंटरव्यू के तौर पर आपको ये बताया भी है। एक बार आप अपना नंबर भी बताइए, आपका टेलीफोन नंबर बताओ भाई साहब। मेरा? हाँ, 94 660 660 इनका नंबर है सर। 0 बिल्कुल, 1 मिनट, बिल्कुल ये नंबर पूरी टीम सुन भी रही होगी, आप बात भी कर सकते हैं। 94 660 0 0 5704 5704 94 660 0 5704 5704 ये नंबर है। दिलबाग सिंह का। दिलबाग सिंह के नाम से इनका पति है। आपका एक बार दोबारा नाम बताइए। मायापति। मायापति। उम्र इनकी 48 साल। इनको जोड़ों के दर्द की आर्थराइटिस की प्रॉब्लम भी थी और इनको भारी नजला था, 2-4 बूंदे लगने के बाद भी, और इनको दर्द भी सर में बहुत ज़्यादा रहता था। 2-4 बूंदे लगने के बाद ही इनको इतना जुकाम होता, इतना बलगम बनता था। आज ये बिल्कुल ठीक है। आज का ये रिजल्ट मैं डॉक्टर सुदेश रतेरिया जी और डॉक्टर शमशेर जमालपुर जी को, बिशंबर जी और ख़ासकर डॉक्टर अनिल भुक्कल जी को पेश कर रहा हूं। और मैं अपनी संजीवनी स्टेम सेल विट्रा के लिए ऑनरेबल मैं हमारे कंपनी के जो हमारे CMD सर हैं, मैं उनका भी धन्यवाद करता हूं कि इन्होंने इतना अच्छा प्रोडक्ट इस हमारे देश के अंदर लॉन्च किया, जो गरीब लोगों को जिनकी मरी हुई इच्छा है उनको जागृत करता है और जिनको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट आ रहे हैं। धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।